أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد وفجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما اس کتاب میں ہم نے بنی اسرائیل کو صاف صاف کہہ دیا تھا کہ تم زمین پر دوبارہ فساد عظیم برپا کرو گے اور بڑی سرکشی دکھاؤ گے پھر جب ہمارا پہلا وعدہ آ گیا تو اے بنی اسرائیل ہم نے تمہارے مقابلے میں اپنے بڑے جنگجو بندے لا کھڑے کیے جو تمہارے شہروں کے اندر گھس کر دور تک پھیل گئے یہ اللہ کا وعدہ تھا جسے پورا ہونا ہی تھا پھر ہم نے ان فاتحین پر تمہیں غلبہ کا موقع دیا مال اور اولاد سے تمہاری مدد کی اور نفری میں بہت زیادہ بڑھا دیا دیکھو اگر تم نے بھلائی کی تو اپنے ہی لیے بھلائی کی اور اگر برائی کی تو اس کا وبال بھی تمہیں پر ہوگا پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آ گیا کہ جابر فاتحین تمہارے حلیے بگاڑ دیں اور مسجد اقصا میں ایسے ہی داخل ہوں جیسے پہلی بار داخل ہوئے تھے اور جہاں جہاں غلبہ پائیں اسے تہس نہس کر دیں ہو سکتا ہے کہ اب تمہارا پردگار تم پر رحم فرما دے لیکن اگر تم نے پھر سرکشی کی تو ہم بھی پھر سزا دیں گے اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے جہنم کو قید خانہ بنا دیا ہے یہ قرآن تو وہ راستہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھا ہے اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے اور نیک عمل کرتے ہیں انہیں بشارت دیتا ہے کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے سورہ اسراء آیت نمبر 4 سے آیت نمبر 10 محترم سامعین عزیز ماں اور بہنوں اس سے قبل درس میں کچھ اہم باتیں تھیں جو رہ گئی تھیں قرآن مجید نے اس سے قبل ایک چیز کا تذکرہ کیا ہے کہ ذریت من حملنا مع نوح کہ بنی اسرائیل ان لوگوں کی اولاد تھے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا قرآن کہہ رہا ہے کہ کشتی میں جتنے 40 لوگ سوار تھے ان 40 لوگوں کی یہ جماعت ہے دنیا کے اندر آج جتنے بھی لوگ ہیں چاہے بنی اسرائیل ہو یا بنی اسرائیل کے علاوہ جتنے افراد یہ سب کے سب اسی کشتی میں سوار لوگوں کی اولاد ہیں نسل ہے اصل میں بعض مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ دنیا میں حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد کے ذریعے ہی نسل بڑھی انہیں آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے اس لیے کہ جب ان کی بستی کے پر عذاب آیا تھا اسی بستی کے اندر لوگ آباد تھے اور پوری کے پوری بستی تباہ ہو چکی تھی کوئی انسان باقی نہیں بچا تھا صرف کشتی کے اندر رہنے والے لوگ باقی بچے تھے
और उसमें भी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीन बेटे जो मुसलमान थे, हाम, साम, याफिस, इन तीनों से नस्ल आदम दोबारा जारी हुई। लेकिन ये बात कुरान मजीद की इस आयत की रूह से सही नहीं है। कुरान कहता है कि ज़ुर्रियत मन हमलना मानू, के जो लोग भी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती में सवार थे, वो 40 मुसलमान थे, उनके जरिए ही ये नस्ल जारी हुई, सिर्फ तीन बेटों के जरिए नहीं जारी हुई। तो ये सोचना, और इससे कबल मैंने भी इस चीज़ का तस्करा किया, लेकिन जब ये चीज़ मुताले में आई और शेख अब्दुर्रहमान किलानी ने इसका तस्करा किया और इस आयत की रूह से बताया कि जितने लोग भी कश्ती में थे सब के सब की नस्ल जारी हुई, और वो सिर्फ तीन बेटे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के नहीं थे बल्कि पूरी कश्ती के लोगों के जरिए जारी हुई, जैसा कि कुरान मजीद ने यहाँ पर तस्करा किया। इन्नहु काना अब्दन शकूरा, हजरत नूह अलैहिस्सलाम बिलाशुबा अल्लाह के बेहतरीन शुक्रगुजार बंदे थे। अब कुरान यहां तस्करा कर रहा है बनी इसराइल की जानिब, कहा कि इस किताब को हमने बनी इसराइल को, इस किताब में हमने बनी इसराइल को साफ साफ कह दिया था कि तुम जमीन पर दो मरतबा फसाद अजीम बर्पा करोगे और बड़ी सरकशी दिखाओगे। तो ये फितना अंगेजी कौन सी थी? सबसे पहली फितना अंगेजी जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फिरौन के जबर इस्तेबदाद से, उसके जुल्म सितम से निजात दी, निजात देने के बाद इन्हें मिस्र से निकालकर बैतुल मुकद्दस, मुल्क शाम वगैरह का जो इलाका था वहां ले जाकर आबाद किया। वहां जाने के बाद अल्लाह ने बनी इसराइल को कहा था कि तुम्हें इस पूरे इलाके को फतेह करना है, फलस्तीन के अतराफ के, मुल्क शाम वगैरह तमाम इलाकों को फतेह करना है। लेकिन इन लोगों ने सरकशी करते हुए कुछ इलाकों को फतेह किया और बकिया इलाकों छोड़ दिया। अब यहां मामला नहीं रुका, पहले हुक्म की मुखालफत यह हुई कि अल्लाह ने जितने इलाके को फतेह करने का हुक्म दिया था उतना नहीं किया, थोड़े से इलाके को फतेह किया और उसी के पर रहने लगे। अब उसके बाद इन लोगों के अंदर जो खराबियां पैदा हुई वो क्या थी कि कबायली असबियत, जिसे हम अपनी जबान कहें बिरादराना तासुब, ये बिरादरी का तासुब बड़ा खतरनाक होता है। कुरान ने कितना साफ नजरिया पेश किया कि सब के सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है, बात खत्म हो गई, हमारे माँ बाप एक है। अल्लाह ने हमें यह कहा कि तुम्हें मुख्तलिफ कबायल और मुख्तलिफ बिरादियों में क्यों बांट दिया गया है? लितारफ, ताकि आपस में एक दूसरे को पहचान सको। ये सिर्फ हमारी शनाख्त के लिए, पहचान के लिए, जैसा कि हम मुख्तलिफ नाम रखते हैं, क्यों? ताकि नाम के जरिए पहचान हो सके कि फला का नाम अब्दुल्ला है, फला का अब्दुर्रहमान, फला का सईद, किसी का अहमद, किसी का मोहम्मद। अगर हम एक ही नाम सब पर रख देंगे तो बताइए कौन किसे पहचानेगा। तो अल्लाह ने इसी तरह हमें मुख्तलिफ बिरादरियों में कबाइल के अंदर बांटा ताकि हम एक दूसरे को पहचान सके। ये नहीं कि इसकी बुनियाद के पर हम अपने दरमियान रिश्तेदारियां करें, इसकी बुनियाद के पर हम लेन देन करें और उसी की बुनियाद के पर हमारे दरमियान एक दूसरे से ताल्लुकात हो। और ये हमारे अपने शहर के लिए बहुत बड़ी बदनसीबी है कि जहां ये मीनारों का शहर है, यानी यहां पर दरसगाहें, अल्लाह की इबादत के लिए मस्जिदें, मदारिस बहुत ज्यादा है, वही अफसोसनाक बात यह है कि हम भी इस बिरादराना तासुब के अंदर खतरनाक तरीके से मुलव्विस है। यह बहुत खतरनाक चीज है। यह बनी इसराइल के अंदर पैदा हुआ कबायली तासुब, और उन लोगों ने क्या किया, मफ्तूहा इलाका, यानी जिस इलाके को उन्होंने फतेह किया था उसे 12 हिस्सों में तकसीम किया। बनी इसराइल ये 12 कबीले, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे, उन लोगों के पर इनके 12 कबीले थे और उन्हीं के दरमियान ये 12 इलाके तकसीम कर दिए गए। एक इलाके को 12 हिस्सों में तकसीम किया गया और उसके बाद उन लोगों में उसे बांट दिया गया। हर कोई अपने अपने इलाके में हुकूमत कर रहा है, यानी उन्होंने एक ताकत को 12 ताकतों में तब्दील कर दिया। अब ये ताकतें बढ़ गई और उसके बाद नतीजा क्या हुआ? यहां तक मामला नहीं रुका,
बल्कि ईमानी खराबी, एतिकादी खराबी यानि शिर्क, बिदात, बेहयाई और तिजारत के मामलात के अंदर लूट खसोट, इस सारी चीज़ें उन लोगों के अंदर आम होने लगी। तब अल्लाह तबारक व तआला ने इन लोगों के दरमियान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जरिए बहुत हद तक इस्लाह की। इस्लाह होने के बाद ये दोबारा अपनी उसी असलों के पर कायम हो गए, मगर नतीजा क्या हुआ, कुछ ही दिनों के बाद दोबारा उसी बीमारी के अंदर, खराबियों के अंदर मुलव्विस हो गए। यानी अकीदे की खराबियाँ, अखलाकी खराबियाँ, समाजी बुराइयाँ सब इन लोगों के दरमियान आ गई। तो फिर क्या हुआ, बुतपरस्ती आम हो गई, बेहयाई आम हो गई और उन लोगों की हुकूमत इस बुनियाद के पर मुतजलजल हो गई। यानी अकीदे और मामलात की खराबी के असरात हुकूमत के पर पड़ते हैं। अल्लाह ऐसे लोगों को हाकिम नहीं बनाकर रखता है ज्यादा दिनों तक, जिनके अकीदे के अंदर और जिनके मामलात के अंदर बिगाड़ और फसाद होता है। इम्तिहान के लिए कुछ दिनों तक रखे ये अलग बात, लेकिन ये ज्यादा दिनों तक कायम नहीं रहता, बल्कि इसको अल्लाह मिटाता है। हर किसी को अल्लाह मौका देता है और उसके बाद इनको भी मौका मिलता है, और जब ये अपनी मोहलत और अपनी मुद्दत को खत्म कर देते हैं तब अल्लाह का अज़ाब इन लोगों के ऊपर मुसल्लत होता है। तो क्या हुआ, ये सूरत हाल देखकर बाबिल का जो बादशाह, बाबिल ये इराक का एक शहर है, बाबिल जैसा कि हारूत और मारूत दो फरिश्तों को बतौर आजमाइश के बाबिल में ही भेजा गया था, जो कि इराक का एक शहर था। तो वहां का बादशाह, बाज लोग तलफ्फुज़ के तौर पर इसको बुख्त नस्सर कहते हैं, और लफ्जों के एतबार से अगर देखा जाए सही तौर पर इसका जो तलफ्फुज़ मेरे इल्म के मुताबिक होना चाहिए बख्त नस्र है। बख्त नस्र ने, इसने यहूदियों की हुकूमत यानी बनी इसराइल को मुसखर किया, और मुसखर करने के बाद बादशाह को कैदी बनाया। कैदी बनाने के बाद उसी दौरान उन लोगों के दरमियान यानी बनी इसराइल में हजरत यर्मिया, ये नबी हैं, हजरत यर्मिया अलैहिस्सलाम उनकी तरफ मबूस हुए। उनके समझाने के बावजूद अपने आमाल दुरुस्त करने के बजाय इन लोगों ने बाबिल की हुकूमत के खिलाफ साजिश रचना शुरू कर दी और अपनी किस्मत को बदलने की कोशिश की। ये बाबिल का बादशाह था, उसने बैतुल मुकद्दस को फतेह किया, फतेह करने के बाद इनको कैदी बनाकर ले गया। अब अल्लाह ने उन लोगों के दरमियान हजरत यर्मिया अलैहिस्सलाम को भेजा, जो उनकी इस्लाह कर रहे थे, कि तुम अपने अकीदे, अपने मामलात की इस्लाह कर लो ताकि अल्लाह तुम्हें दोबारा दुनिया में गलबा अता करे। तो बजाय अपनी इस्लाह करने के ये वक्त की हुकूमत उसके खिलाफ साजिश रचने लगे और उसके खिलाफ बगावत करने लगे। तो नतीजा क्या हुआ, उसके बाद सन 587 कबले मसीह यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत से 587 साल कबल एक जोरदार हमला करने के बाद उसने यहूदियों की सल्तनत की ईंट से ईंट बजा दी। यह बड़ा खतरनाक हमला था, पहला हमला उतना शदीद नहीं था, लेकिन दोबारा जो हमला था वो बहुत खतरनाक और शदीद था, और उसकी बुनियाद के पर यहूदियों की सल्तनत के छोटे बड़े तमाम शहरों को उसने खत्म कर दिया। कश्त खून का बाजार गर्म किया, यरूशलम के पर काबिज हुआ, हैकल सुलेमानी जो उन लोगों की इबादतगाह थी बनी इसराइल की यहूदियों की, उसे पेबंद खाक कर दिया। बहुत सारे कैदियों को अपने साथ ले गया, और जो लोग बचे हुए थे ये अपने हमसाया लोगों के जरिए जलील और खार हो रहे थे, और उन्हीं कैदियों में हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी थे, जो उस वक्त नबी नहीं बनाए गए थे। आखिरकार उसने 7 साल के बाद इन तमाम कैदियों को आजाद किया। आजाद करने के बाद जब हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम दोबारा जिन बस्तियों को बख्त नस्र ने तबाह ताराज किया था, बर्बाद कर दिया था, खंडरात में तब्दील कर दिया था, उन्हीं बस्तियों की तरफ से गुजरने लगे, तो देखने के बाद कहने लगे कि लगता है कभी यहां पर इंसान आबाद थे, लेकिन अब तो ये खंडरात के अंदर तब्दील हो चुकी है, अल्लाह इन बस्तियों को दोबारा कैसे जिंदा करेगा। ये एतराज नहीं था, कोई नबी अल्लाह की तकदीर और अल्लाह की कुदरत के पर एतराज नहीं कर सकता, ये बात याद रखिएगा। तो हजरत उज़ैर का यह कहना कि अन्ना यूही हादिल्लाहु बादमोतिया,
दरअसल अल्लाह तबारक व तआला से तफ्तीश थी कि अल्लाह को कैसे जिंदा करेगा। यकीन था कि अल्लाह जिंदा करेगा, लेकिन वो जानना चाहते थे कैसे करेगा। ये एतराज नहीं था, हकीकत की जानकारी थी। जैसा कि सूरह बकरा में अल्लाह ने इस वाक़े का तज़किरा किया है, इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी तज़किरा है। हज़रत इब्राहीम भी अल्लाह से वही सवाल किए कि अल्लाह तू मरने के बाद लोगों को कैसे जिंदा करेगा। तब अल्लाह ने कहा कि इब्राहीम एक काम करो, परिंदों को लो, उन्हें ज़बा करो, ज़बा करने के बाद उनकी बोटियाँ बनाओ और उसके बाद उन्हें आवाज़ दो, या तीन कसा आया, जैसे ही तुम उन्हें आवाज़ दोगे जिस जिस परिंदे को, वो दौड़ता हुआ तुम्हारे पास जिंदा होकर आ जाएगा। और वैसा ही हुआ। हालांकि अल्लाह ने कहा था कि इब्राहीम अवलम तुमिन, क्या तुम्हें यकीन नहीं है कि मैं मरने के बाद दोबारा जिंदा कर सकता हूँ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्यों नहीं, वलाकिन लियतमइन्न कल्बी, लेकिन मैं अपने दिल के इत्मीनान की खातिर सवाल कर रहा हूँ। यही सवाल हजरत उज़ैर का अपने दिल के इत्मीनान की खातिर था, मैं देख लूँ कैसा होता है। शक नहीं था, शुबा नहीं था, वो सिर्फ देखना चाहते थे कि अल्लाह को कैसे जिंदा करता है। चुनांचे अल्लाह ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को, जैसा कि सूरह बकरा में पूरी तफसील के साथ इस वाक़े को बयान किया गया, फअमातहु अल्लाहु मियत आम, 100 साल के लिए जगह के पर मौत दे दी। सुम्मा बाअसा, उसके बाद अल्लाह ने इनको दोबारा जिंदा किया 100 साल के बाद। हालांकि इंसानी जिस्म अगर ये मरे तो मरने के कुछ ही दिनों के बाद ये गलना, सड़ना और उसके बाद मिट्टी के अंदर समाना शुरू हो जाता है, पूरी बॉडी खत्म हो जाती है कुछ ही मुद्दतों के बाद। लेकिन अल्लाह ने मोजेजाना तौर के पर इन्हें 100 साल की मौत दी, लेकिन जिस्म फना नहीं हुआ। और वैसे भी तबरानी की रिवायत के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने, सही रिवायत है, अल्लाह ने मिट्टी के पर अंबिया के जिस्मों को खाना हराम करा दिया है। यानी जिस तरह आम लोगों के जिस्म को दफन करने के बाद मिट्टी उसे खा जाती है, मिटा देती है, अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के जिस्म को मिट्टी नहीं खाती। वो कब्र में होने के बाद भी मिट्टी में नहीं समाते और उनकी बॉडी वैसे ही रहती है जैसा कि उनको दफन किया गया है। अल्लाह ने मिट्टी के पर उस चीज को आराम करा दिया, 100 साल के बाद जिंदा किया, देख लिया कि अल्लाह किस तरह जिंदा करता है। जबकि उनका खाना सड़ चुका था, खच्चर जो साथ में था वो हड्डी का ढांचा बना हुआ था, लेकिन ये बाकायदा जिंदा हुए और उसके बाद अल्लाह ने इनको नबूवत से सरफराज किया और अपनी बस्ती की तरफ गए। अब यहां दूसरी मरतबा, जैसा कि कुरान मजीद ने कहा कि तुम्हें 2 मरतबा आजमाया जाएगा कि लतुस्सिदुन नफिल अर्द मरतैन, 2 मरतबा जमीन के पर फसाद बर्पा करोगे। ये तो पहला था जब बख्त नस्र ने बाबिल से आकर इन लोगों के पर हमला किया 587 कबल मसीह के अंदर और 7 साल के बाद इन लोगों को छोड़ दिया। आगे कुरान मजीद कह रहा है सुम्मा रददना लकुमुल कर्रत अलैहिम, उसके बाद हमने दोबारा, जैसा कि वादा था, दोबारा इन लोगों के पर अटैक हुआ, हमला हुआ। और ये दोबारा हमला कैसा था, इस जिम्न में जो बताया जाता है कि इन लोगों के पर जो हमला हुआ ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बेसत के बाद का था, जैसा कि मुफसरी इन सारी चीजों के बारे में बयान करते हैं। और ये बात तौरात के अंदर मौजूद थी जिसे वो अहदनामा अतीक कहते हैं। अब जब इन लोगों को दोबारा बख्त नस्र ने छोड़ दिया, हजरत उज़ैर के जरिए इन लोगों की इस्लाह हो चुकी और दोबारा इन लोगों को हुकूमत मिल गई, लेकिन नतीजा क्या हुआ, फिर उसी रविश के पर, यानी शिर्क, खुराफात, बेहयाई, बदकारी, आम मामलात के अंदर खराबियां, सारी चीजें उन लोगों के अंदर आम होने लगी और इन लोगों की सल्तनत टुकड़ों के अंदर तब्दील हो गई। तो क्या हुआ, अल्लाह ने दोबारा इन लोगों के पर रूमियों के जरिए हमला करवाया, यानी रूमी अब इन लोगों के पर शदीद हमला करते हैं। और ये सन 70 ईस्वी की बात है, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत के 70 साल के बाद, 33 साल की उम्र में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जिंदा आसमान के पर उठाया, ये 70 साल के बाद का मामला है। तो उस वक्त रूमी बादशाह टाइटस, जिसे उर्दू जबान के अंदर कैतूस कहा जाता है, तो उसने यरूशलम के पर शमशीर के साथ, यानी अपनी पूरी ताकत के साथ हमला किया
और पूरे इलाके को तहस नहस कर दिया। कत्ल आम में 1,33,000 लोगों को मारा गया। इतनी बड़ी तादाद के अंदर बैतुल मुकद्दस में यहूदियों को मारा गया था। ये सन 70 ईस्वी की बात है। 1,33,000 लोगों को मारा गया, 67,000 के करीब लोगों को गुलाम बनाया गया। ये हालत थी। खूबसूरत लड़कियों को चुन चुन कर फौजियों के दरमियान तकसीम कर दिया गया ताकि वो उन्हें लौंडी बना ले। यरूशलम और हैकले सुलेमानी जो कि यहूदियों की इबादतगाह थी उसे पेबंद खाक कर दिया गया। ये कुरान मजीद क्यों बयान कर रहा है दो मरतबा इन लोगों के पर, एक 587 कबल मसीह और उसके बाद 70 ईस्वी में दो मरतबा हमला हुआ बख्त नसर और कैतूस के जरिए। अल्लाह ने इन लोगों को तबाह बर्बाद किया। ये दरअसल मदीना के अतराफ में जो यहूद आबाद थे, बनु कैनुका, बनु नजीर, बनु कुरैज़ा, ये तीन बड़े कबीले थे। इन लोगों को दरअसल तंबीह की जा रही है इसलिए कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना जाने वाले और मुसलमानों की सल्तनत उसी जगह के पर कायम होगी। चुनांचे अतराफ में रहने वाले यहूदी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत, आपकी दावत, यहाँ तक के मदीना के अंदर बाज लोगों के मुसलमान होने की खबर भी रख रहे थे, इन सारी चीजों से अच्छी तरह वाकिफ थे। अब बताया जा रहा है कि इस नबी के बारे में तुम खुद इंतजार में थे। तुम अंसार को कहा करते थे कि एक नबी मबूस होने वाला है जिसकी दावत के पर हम ईमान लाएंगे, ईमान लाने के बाद हम पूरे अरब के पर काबिज हो जाएंगे। जब वो नबी मबूस हो चुका है तो तुम्हारा काम यह है उसकी मदद करो। वो उसी के सिलसिले की कड़ी है जिस सिलसिले में हजरत मूसा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मबूस हुए थे, ये भी उसी सिलसिले की आखिरी कड़ी है। तुम्हारा ईमान है, यकीन है, तुम्हारी अपनी किताबों में आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बारे में खबर है, लिहाजा तुम्हें उसके पर ईमान रखना होगा, मानना होगा और उसके दीन को गालिब करने की कोशिश करना होगा। और ये जो बताया गया, अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो नतीजा क्या होगा? जिस तरह अल्लाह ने इससे पहले तुम लोगों को दो मरतबा तबाह बर्बाद किया, तुम्हारी हुकूमतें छिन गई, तुम्हें गुलाम बना लिया गया, तुम्हारे साथ ऐसा भी होगा सरकशी करने की बुनियाद पर। और इन लोगों ने सरकशी की, नतीजा क्या हुआ? इन लोगों को गुलाम बनाया गया। बनु कुरैज़ा की शरारत की बुनियाद पर जंग खंदक के मौके के बाद 700 के करीब लड़ने के काबिल इन लोगों के मर्द लोगों को काट कर खंदक के अंदर दफन कर दिया गया, इसलिए कि इन्हीं लोगों की शरारत से पूरा मदीना दांव के पर लगा हुआ था। 10,000 का लश्कर जंग खंदक के मौके पर मदीना को घेरे हुए था। इन्हीं लोगों की शरारत थी। इन्हीं लोगों ने जाकर मुशरिकीन मक्का को तैयार किया और मुसलमानों के साथ मुआहिदा होते हुए भी ये असल में मुसलमानों के खिलाफ मुशरिकीन मक्का की ताईद कर रहे थे, हिमायत कर रहे थे, मदद दे रहे थे, औजार के जरिए मोरल सपोर्ट कर रहे थे। हर तरीके से इन लोगों ने जो बना किया, चुनांच बार बार इन लोगों को मौका और मोहलत देने के बाद जब ये अपनी आखिरी इंतहा को पहुंच चुके, अब इसके बाद इन लोगों को मौका देना, मोहलत देना दरअसल खुद अपने पैर के पर कुरानी मानने के मुतरादिफ था, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका खात्मा करने का हुक्म दे दिया, मामला खत्म हुआ। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के जरिए उन्हें दुनिया के अंदर जलील किया गया, उन्हें तंबीह की जा रही है, सुधार लो अपने आप को वरना अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जब अज़ाब आएगा बड़ा सख्त और खतरनाक होगा। उसके बाद कुरान मजीद कह रहा है इन हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, यकीनन ये कुरान मजीद ऐसे रास्ते की तरफ हिदायत देता है जो सबसे सीधा है। कुरान में अगर तौहीद बयान की जाती है इसमें ढका छुपा अंदाज नहीं होता है। बाज़ लोग अपने रिक्शों के पर, गाड़ियों के पर साईं बाबा का एक जुमला लिखे रहते हैं या तो उसको हटाकर भी लिखते हैं। क्या लिखते हैं? सबका मालिक एक। नहीं, कुरान ऐसे नहीं कहता है, ढके छुपे अंदाज में ये नहीं कहता है। वो साफ कहता है कि इलाहुकुम इलाहु वाहिद, अल्लाह ही तुम्हारा माबूद है और वो अकेला है। ये नहीं कहता है कि वो एक है तो कौन सा एक, ऊपर वाला बोल दिए तो ऊपर वाला कौन। अल्लाह साफ कहता है कि वही तुम्हारा रब है, वही तुम्हारा खालिक है और वो अल्लाह है। कुरान में इस तरह आपको कोई ढका छुपा अंदाज नहीं मिलेगा। अगर तिजारत के बारे में अहकामात मिलेंगे बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक, सूद है हराम है, बाकी जितनी शक्लें हलाल की है वो सब हलाल है, कहीं पर खिफा या इल्तिबास वाली बातें कुरान मजीद में नहीं। अगर इसमें माँ बाप के, रिश्तेदारों के हुकूक बयान किए गए सबसे बेहतरीन,
वहां पर आपको किसी किस्म का शक और शुबा नहीं। मीरास के मसाइल वो सबसे बेहतरीन तरीके से बयान किए गए। यही कुरान मजीद कह रहा है, चाहे आप एतिकाद यानी ईमानियात के बारे में बात करो या आखरत के बारे में, अल्लाह के बारे में, रसूलों के बारे में, फरिश्तों के बारे में, कयामत के बारे में, या तो तजारती लेन देन रिश्तेदारियों के बारे में, या मुल्की सतह के पर दूसरी कौमों के साथ हमारे क्या ताल्लुकात होना चाहिए, सब के सब कुरान मजीद के अंदर इतने शानदार तरीके से बयान किया गया है कि दुनिया की कोई ताकत उसके पर एतराज नहीं कर सकती। अगर कोई एतराज करता है तो वो जाहिल है, बेवकूफ है, उसे हकीकत में अदल का पता ही नहीं है कि किस तरीके से उसूल और जाब्ते बनाना चाहिए। अगर कोई शरीयत इस्लामिया के कवानीन के पर एतराज करता है या शरीयत इस्लामिया के एतिकादात ईमानियात के पर एतराज करता है, हकीकत में वो अपनी अक्ल का मातम बनाए, उसे अपनी अक्ल के नाकिस होने का मातम बनाना चाहिए, ना कि वो शरीयत के पर एतराज करे। तो ये कुरान मजीद इस बारे में बिल्कुल साफ और सीधा रास्ता बयान करता है। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इस में बहुत प्यारी रिवायत को नकल किया, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी, और कुरान मजीद के ताल्लुक उसकी फजीलत के पर एक बहुत ही शानदार रिवायत। हारिस आवर कहते हैं कि मैं मस्जिद में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात की और कहा, देखिए ये लोग कैसी बातों में लगे हुए हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आपने फरमाया सुन लो, अनकरीब एक फितना बपा होगा। मैंने पूछा या रसूल अल्लाह उस फितना से बचाव की क्या सूरत होगी, आपने फरमाया उससे बचाव की सूरत अल्लाह की किताब है, यानी उसके पर अमल करना और उसके मुताबिक चलने की कोशिश करना, जिसमें तुमसे पहले लोगों के हालात भी हैं, यानी पहले के लोग क्यों तबाह हुए वो बताया गया। अगर कौम नूह, कौम आद, कौम समूद, कौम सवाले या कौम शुएब या दुनिया की किसी भी कौम के पर अजाब आया, क्यों आया, उसकी वजह बताई गई। और अगर अल्लाह ने दुनिया में किसी कौम को तरक्की अता की, क्यों तरक्की अता की, वो भी वजह साफ है। अल्लाह किस बुनियाद के पर हमें दुनिया के अंदर इज्जत देगा, वकार देगा, ये सब बताया गया है। और बाद वालों के भी और तुम्हारे बाहमी मामला के मुतालिक भी सब बता दिया गया। वो दो टोक बात कहता है, हंसी मजाक नहीं करता। कुरान मजीद बिल्कुल दो टोक और वाज़े बयान देता है, इसमें हंसी मजाक नहीं है। जिसने उसे हकीर समझकर छोड़ दिया यानी कुरान मजीद के अहकामात को, तो अल्लाह उसके टुकड़े टुकड़े कर डालेगा, चाहे वो हुकूमतें हो, अफराद हो, समाज हो, कोई भी हो, अगर कुरान मजीद को ठुकराएंगे अल्लाह उन्हें टुकड़े टुकड़े करेगा, अल्लाह का कलाम नहीं बढ़ सकता। और जिसने कुरान के अलावा दूसरी चीज से राह ढूंढी यानी अल्लाह की किताब, अल्लाह की शरीयत को छोड़कर कहीं और अगर वो राह ढूंढने की कोशिश करता है, अल्लाह उसे गुमराह कर देगा। इसलिए कुरान जब ये कह रहा है कि सबसे बेहतर रास्ता अल्लाह की किताब का है, कुरान का है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का है, तो फिर इससे इसे छोड़कर किसी और रास्ते को तलाश करना, इसका सीधा सा पैगाम है कि नऊज़ बिल्लाह हम अल्लाह के कलाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अहमियत नहीं देते, इसके मुकाबले में किसी और को बेहतर समझते हैं, जबकि कुरान कहता है कि सबसे बेहतर रास्ता अल्लाह की किताब का है। वो अल्लाह की रस्सी, वो अल्लाह की मजबूत रस्सी है कुरान मजीद, और हिकमतों से लबरेज नसीहत है, वही सिरात मुस्तकीम है जिससे ख्वाहिशात कजरो नहीं होती, यानी इंसान ख्वाहिशात की बुनियाद के पर कभी गुमराह नहीं होता और लोगों की ज़बानें मशकूक नहीं होती। अगर हम अल्लाह की किताब और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के मुताबिक लोगों को बातें बताएं, इससे आलिम लोग सैर नहीं होते। जो जितना गौर करेगा अल्लाह की किताब में उतने मोती पाएगा। ये ऐसा समुंदर है, जितनी गहराई के अंदर उतरेंगे उतने मोती लेकर आएंगे। इसे बार बार पढ़ने से जी नहीं उठता था, जबकि दुनिया की कोई कितनी भी बेहतरीन किताब हो या इंसान का कोई कितना भी बेहतरीन कलाम हो या अशार हो, इंसान कब तक पढ़ेगा, उसकी एक मुद्दत होती है, उसके बाद वो हमें अच्छा नहीं लगता। लेकिन अल्लाह का कलाम बार बार पढ़िए, इससे कभी जी उकताने वाला नहीं है, ना वो पुराना मालूम होता है, इसके अजाबात खत्म नहीं होते। कुरान ऐसी किताब है कि जब इसे जिन्नों ने सुना फौरन बोल उठे कि हमने अजीब कुरान सुना है, सो हम इस पर ईमान लाते हैं। जिसने कुरान के मुताबिक कलाम किया उसने सच कहा, और जिसने उसके मुताबिक अमल किया उसे अजर दिया जाएगा।
और जिसने उसके मुताबिक फैसला किया उसने अदल किया, और जिसने लोगों को कुरान की तरफ बुलाया उसे सीधी राह दिखलाई जाएगी। आवर यानी जो इस हदीस के बारे में इनसे मुतालबा किया और हालात का तस्करा किया था, तो उसे हजरत अली रजी अल्लाह तआला कह रहे आवर ये बातें खूब याद रखो और इसे लोगों तक पहुंचाओ। ये तिर्मिज़ी की रिवायत, कुरान से मुतालिक उसकी फजीलत, उसके आकाबात, उसकी जामियत के बारे में सबसे जामे रिवायत है जिसमें कुरान मजीद के मुतालिक से बहुत सारी बातें बयान की गई हैं। अब आइंदा दरस में इंशाल्लाह इंसान के ताल्लुक से, इंसान के फितरत और इंसान जो अमल कर रहा है किन बुनियादों के पर अल्लाह के यहाँ पर उसके फैसले होने वाले, इन चीज़ों का तस्करा आइंदा की आयतों में इंशाल्लाह आइंदा दरस में उन चीज़ों की तफसील की जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें सरकशी बगावत हर हर उस चीज़ से महफूज रखे जो अल्लाह के अदाब को दावत देने वाली है। हमें नेक लोगों की राह पर सिरात मुस्तकीम के पर चला, उसी राह की हिदायत दे और उसी के पर ज़िंदगी का खात्मा फरमा। आमीन। वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।